दोस्तों, अगर ये खाली बर्तन गिरे तो आवाज़ आती है। देखा कितनी ज़ोर से आवाज़ आई। लेकिन अगर मैं इसको भर दूं तो खाली धम करके आवाज़ आई। आप सोचिए कि लाइफ में भी यही होता है। जब हम खाली होते हैं तो हम बहुत शोर मचाते हैं, लेकिन जहाँ हमारे अंदर नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, अवेयरनेस ये सब होता है तो हम शोर कम मचाते हैं। सोचिए।